अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। बात करेंगे खुशी की खबर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आज शायकीन क्रिकेट जो है तो वो बड़ी तादाद में आए हैं अरबाब नियाज क्रिकेट स्टेडियम, जो कि मौजूदा नाम उसको दिया गया है इमरान खान क्रिकेट स्टेडियम। यहाँ पर हमारे कौमी क्रिकेटर जो है तो जो लेजेंड्स हैं वो आए हैं और यहाँ पर एक मैच खेला जा रहा है, एक रोज़ा मैच है और ये मैच जो है तो ये सैलाब ज़दगान के लिए खेला जा रहा है। इस मैच से जो भी आमदन होगी वो सैलाब ज़दगान में तकसीम की जाएगी। बड़ी तादाद में शायकीन यहाँ पर मौजूद है, क्राउड है और चीख व पुकार है, खुशी का इजहार किया जा रहा है, जोश और जज्बे का इजहार किया जा रहा है। बच्चे, खवातीन, मर्द, बूढ़े सब यहाँ पर आए हुए हैं और बड़ी तादाद में यहाँ पर जोश और जज्बे का इजहार किया जा रहा है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट इमरान यूसुफजई साहब। उनसे इस मैच के हवाले से आज बात करते हैं। क्या कहेंगे इमरान भाई, बहुत मुद्दत बाद एक खुशी की लहर दौड़ पड़ी है पेशावर में। शायकीन पेशावर जो क्रिकेट से लव करते हैं वो आज बड़े खुश हैं, क्राउड भरा हुआ है, यहाँ पे बड़ी तादाद में लोग आए हैं। क्या कहेंगे इस हवाले से आप? बहुत शुक्रिया आरिफ। सबसे पहले तो मुबारकबाद दूंगा आपको भी, खुद अपने आप को भी, इस शहर के लोगों को भी और ख़ास तौर पर शायकीन क्रिकेट को। देखें, 19 साल हम इंतज़ार करते रहे हैं इस दिन का। ये वो के इंटरनेशनल मैच नहीं है या PSL का मैच नहीं है, लेकिन उसके बावजूद आप जोश जज्बा देखें, आप लोगों का क्राउड देखें, लोगों की खुशी देखें, एक एक शॉट के ऊपर, एक एक छोटे छक्के के ऊपर वो किस तरीके से चीख रहे हैं, अपने खिलाड़ियों को, अपने स्टार्स को सपोर्ट कर रहे हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि पेशावर के लोग पहली मरतबा मैंने देखा है कि बड़ी तादाद में अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिलीज के साथ, अपने घर वालों के साथ आए हुए हैं। बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर एंजॉय कर रहे हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि 2-3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं इस मैच के हवाले से। सबसे पहली बात यह है कि ये चूंकि फ्लड विक्टिम्स के लिए किया जा रहा है, जितना भी इसके फ्लड रिलीफ एग्जीबिशन मैच जिसको नाम रखा गया है खेल से खिदमत, तो उससे अच्छा ये होगा कि जितने भी पैसे जमा होंगे इस मैच से, जो आमदन होगी उसको दिया जाएगा फ्लड विक्टिम्स के लिए। दूसरी सबसे अच्छी बात यह है कि इस ग्राउंड को की तरफ जो है ना मजीद PSL के भी साथ में डोमेस्टिक के भी, और शायद इम्कान यह है कि अल्लाह करे इंटरनेशनल क्रिकेट के भी दरवाजे खुलेंगे। अरबाब नियाज क्रिकेट स्टेडियम, जिसका अब नाम इमरान खान क्रिकेट स्टेडियम है, ये तकरीबन तमाम बड़ी टीमों की मेज़बानी करते हुए यहाँ पर इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका, वेस्ट इंडीज़, जिम्बाब्वे, जितनी बड़ी टीमें हैं वो यहाँ पर आकर खेल चुकी हैं। यहाँ पर टेस्ट मैचेस भी हुए हैं, यहाँ पर वनडे मैचेस भी हुए हैं और इस ग्राउंड ने बहुत अच्छे और बड़े यादगार, बड़े तारीखी लम्हात देखे हुए हैं। आखिरी मैच जो 2006 फरवरी को हुआ था वो मैंने कवर किया था। मैं उस वक्त एक अखबार के साथ वाबस्ता था। आप यकीन कीजिए कि मैंने ज़िंदगी में इतना बड़ा क्राउड अपने ज़िंदगी में इस ग्राउंड के अंदर नहीं देखा था। जितने लोग इसके अंदर थे उससे दुगने तिगने लोग बाहर थे, जिनको अंदर आने का मौका नहीं मिला था, बावजूद इसके कि उनके पास टिकट भी थे। कहने की बात यह है कि इस यहाँ के लोग अमन पसंद हैं, मोहब्बत करने वाले हैं, मेज़बान लोग हैं, लोगों की, मेहमानों की कदर करते हैं, मेहमानों की बहुत इज्जत खातिर करते हैं, उनको वेलकम करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा मैच यहाँ पर होने चाहिए, चाहे वो डोमेस्टिक हो, चाहे वो PSL के मैच हो। लेकिन 2023 में 9वां एडिशन था पाकिस्तान सुपर लीग का, तो एक एग्जीबिशन मैच दिया गया कोयटा को बुगटी क्रिकेट स्टेडियम में, और उसके बाद अगले साल इम्कान ये था कि हमें भी मिलेगा, लेकिन बहरहाल PSL 10 में वो नहीं हो सका और कुछ मसाइल, कुछ मुश्किलात ऐसी थी, ग्राउंड भी यहाँ पर मुकम्मल नहीं था। लेकिन अब ये ग्राउंड मुकम्मल है और मेरी ख्वाहिश है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के नुमाइंदे भी यहाँ पर आए हुए हैं, PSL के जो CEO हैं वो भी आए हुए हैं। उम्मीद है कि वो देखेंगे, उनका अंदाजा होगा कि लोग कितनी मोहब्बत करते हैं क्रिकेट के साथ, और इंशाल्लाह इम्कान ये है कि न सिर्फ PSL के बल्कि दीगर जो डोमेस्टिक के मैचेस हैं वो भी पेशावर को मिलेंगे। क्या कहेंगे इमरान भाई, जो क्रिकेट के शायकीन हैं वो तो काफ़ी खुश हैं, लेकिन अगर हम देखें तो हमारे जो कौमी क्रिकेटर है उसमें ज़्यादातर तादाद जो है तो खैबर पख्तूनख्वा के खिलाड़ियों की है। तो क्या कहेंगे, उनकी खुशी का क्या कहेंगे जो वो चाहते हैं कि PSL यहाँ पे लाया जाए? बिल्कुल, देखिए यकीनन इसमें कोई शक नहीं है, बहुत खिलाड़ियों की कोशिश और ख्वाहिश है। आप देखें अगर पेशावर में पाकिस्तान क्रिकेट टीम को, उसमें बहुत बड़ी तादाद आपको खैबर पख्तूनख्वा के खिलाड़ियों की मिलती है। पेशावर के भी बहुत सारे खिलाड़ी हैं, उन सब की ये कोशिश है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि ये कोशिश जरूर बराबर हो, साबित होगी और जल्द होगी, और आने वाले दिनों में हम PSL 11 में शायद इस यहाँ पर कोई ना कोई मैच जरूर देख सके। मेरा ये ख्याल है कि ये हम तो जाहिर है कि हम देखेंगे, हम कवर करेंगे, तो भी हम भी एक्साइटेड होंगे बहुत ज़्यादा। जो शायकीन क्रिकेट देखने आएंगे वो भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे। सबसे ज़्यादा एक्साइटेड खुद क्रिकेटर्स होंगे
وہ اپنے ہوم گراؤنڈ میں اپنے ہوم کراؤڈ کے سامنے پہلی مرتبہ کھیلیں گے تو میرا خیال ہے ان کی ایکسائٹمنٹ کا لیول بھی اور ہی ہوگا. میچ کے حوالے سے تھوڑا سا بتائیے گا. پشاور زلمی اور جو لیجنڈ وہ ہیں 11 اس کے درمیان کانٹے کا مقابلہ. کھلاڑی کون کون سے شامل ہیں؟ دیکھیں اس میں بڑے زبردست کھلاڑی ہیں. جو لیجنڈ 11 ہے اس کے کپتان سابق آپ کے کپتان قومی ٹیم کے انضمام الحق ہیں. جو پشاور زلمی ہے اس کے کپتان جو پشاور زلمی کے کپتان ہیں بابر اعظم وہ ہیں. اور آپ یقین کیجئے میرا یہ خیال ہے کہ ویسے تو تقریباً تمام کھلاڑیوں کو دیکھنے آئے ہیں لیکن 99% لوگ بابر اعظم کو دیکھنے آئے ہیں. آپ بڑی عمر کے آدمی سے پوچھیں, آپ چھوٹے بچے سے پوچھیں, اپنی لڑکی سے پوچھیں, خاتون سے پوچھیں, سب کی زبان پر ایک ہی نام ہے کہ جب بابر اعظم کو دیکھنے آئے. تو اندازہ کیجئے کہ ہم کرکٹ کھیلنے والوں سے اور کرکٹ کے کھلاڑیوں سے اتنی محبت کرتے ہیں کہ ان کے نام کو ہم دیکھتے ہیں, سوچتے ہیں کہ جن لوگوں کو ہم اسکرین پر دیکھتے تھے آج وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں تو لوگوں کی ایکسائٹمنٹ بہت زیادہ ہے. میں یہ چاہوں گا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ یہ دیکھے, اس ایکسائٹمنٹ کو دیکھے, جوش و جذبے کو دیکھے. زیادہ سے زیادہ میچز یہاں پشاور کو ملنے چاہیے تاکہ ان لوگوں کی محرومیاں ختم ہو سکیں. کیا کہیں گے عمران بھائی؟ میچ جو ہے تو متاثرین کے لیے ہے, جو سیلاب زدگان کے لیے. کراؤڈ کو دیکھتے ہوئے کیا کہیں گے, کتنی داد رسی ہوگی ان کے ساتھ؟ دیکھیں یہ ایک اچھی چیز ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا امین گنڈاپور نے اعلان کیا تھا کہ اس میچ میں کوئی بھی وزیر مشیر کوئی بھی سرکاری اہلکار بغیر ٹکٹ خریدے گراؤنڈ میں داخل نہیں ہوگا. اور یہ بڑی زبردست بات ہے. انہوں نے خود مثال قائم کی, انہوں نے خود اپنے لیے ٹکٹ خریدا. بنیادی طور پر 3 کیٹیگریز رکھی گئی تھی. 1000 میں عام جو جنرل انکلوجرز ہیں تو یہ شائقین بیٹھے ہیں ان کے لیے تھا. وی آئی پی کے لیے 10,000 اور وی آئی پی کے لیے 50,000 روپے کا ٹکٹ تھا. وزیر اعلیٰ نے خود اپنے لیے ٹکٹ خریدا. تمام وزیروں مشیروں نے, جتنے بھی سرکاری لوگ ہیں, ڈی جی ہیں جو خیبر پختونخوا اسپورٹس کے, دیگر جو لوگ ہیں جو ایون انتظامیہ میں بھی ہیں یا میچ دیکھنے آئے یا پھر انتظامیہ میں, ان سب نے ٹکٹ خریدے. اور یہ بہت اچھی بات ہے. اس سے جو ہے سیلاب جو زدگان ہیں ان کی بہت زیادہ مدد ہے. ایک آخری سوال عمران بھائی, آپ نے کہا تھا کہ تقریباً 19 سے 20 سال ہو گئے ہیں کہ یہاں پہ کرکٹ بند ہو گئی تھی. پرانا ارباب نیاز کرکٹ اسٹیڈیم, نیا عمران خان کرکٹ اسٹیڈیم, کیا فرق ہے, کیا دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں کیپیسٹی بڑھ گئی ہے. پہلے 14,000 پلس تھی, ابھی تقریباً 17,000 پلس ہے. اور مزید بھی اس کے اندر گنجائش ہے. بڑا خوبصورت ایک ہاسٹل بنا ہے. اسٹیڈیم کو بڑا وسیع کیا گیا ہے. پارکنگ بڑی اچھی کر دی گئی ہے. اکیڈمی ساتھ میں بن رہی ہے. جم خانہ آلریڈی ساتھ موجود ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل کرکٹ کی جو ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں انٹرنیشنل ٹیم کی آمد کے لیے وہ تمام یہاں پر پوری ہیں. اور میرے خیال سے گراؤنڈ آپ کے سامنے ہے, گراؤنڈ آپ نے دیکھا ہے, بہت خوبصورت گراؤنڈ ہے. بڑے تاریخی میچز یہاں پر ہو چکے ہیں. اور یہ بھی آپ کو مزید کی بات بتاؤں کہ 2006 میں جو پاکستان اور انڈیا کے درمیان واحد میچ یہاں پر ہوا تھا وہ پاکستان نے جیتا تھا. اور وہ انڈیا کے دورے پاکستان کے اوپر واحد میچ ہے جو پاکستان نے جیتا تھا, ورنہ وہ سیریز انڈیا نے 4-1 سے جیتی تھی اور وہ ایک میچ جیتا تھا وہ انہوں نے پشاور میں. بہت بہت شکریہ. یقیناً بہت زیادہ معلومات آپ نے ہمیں فراہم کیا اور ہمارے شائقین کو. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج یہ میچ کھیلا جا رہا ہے سیلاب زدگان کی داد رسی کے لیے. بڑی تعداد میں یہاں پر شائقین کرکٹ موجود ہیں. ہمارے لیجنڈ جو قومی کرکٹر ہیں وہ موجود ہیں اور جوش اور جذبے کا اظہار کیا جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ہی جو آمدن اس میچ سے ہوگی وہ سیلاب زدگان میں تقسیم کی جائے گی.